Gomti, the lifeline of Lucknow, over the years has been suffering due to the gross neglect by the citizen of all the 15 prominent towns located in its catchment area. To raise a concerted voice about the need for cleaning up Gomti, around 3,000 class 12 students of CMS gathered for a mission, Walk for a Clean River Gomti, one early morning. City Montessori School, the Guinness record holder, is an educational institution with a difference. It strives to make a significant contribution to the protection of the environment and conservation of natural resources through its students, teachers, employees, alumni, and parents. President and Chief Operating Officer, City Montessori School, Dr. Geeta Gandhi Kingdon, on the occasion, welcoming the guests, His Excellency Governor B.L. Joshi, Mayor of Lucknow, Dr. Dinesh Sharma, Principal Secretary, Forest and Environment, Mr. V.N. Garg, Principal Secretary, Mr. Rajan Shukla, Mr. R.K. Mittal, and renowned educationist, Dr. Roger Kingdon, welcoming her guests, said, "The problems of water, environment, and natural resources are of prime concern today that calls immediate attention." Sir, we all recognize the centrality of clean water in promoting the health of the population of Uttar Pradesh. Sadly, as we all know, Uttar Pradesh has tragically high infant mortality rate, which is preventable. This high infant mortality rate induces high levels of morbidity and illness in the population due to waterborne diseases. This march, the purpose of this march is to draw our attention to the need both by the individuals and for government to do more to improve the health and well-being of the River Gomti. Sir, this march is the culmination of a whole year of environmental activity by the 45,000 students of City Montessori School. CMS is striving to make a contribution, we hope a significant contribution, to the protection of the local environment of the city of Lucknow through our students, our teachers, and indeed through reaching out into the community through our parents. This year, sir, we have installed rainwater harvesting facilities at several of our campuses. We are in the process of installing groundwater recharge at 5 of our branches that have the biggest swimming pools. We have engaged an energy-saving company, ESCO, to install energy-efficient electrical equipment at 2 of our largest campuses. We have formed children's water audit team and energy audit team. बहुत सुंदर सपना लेकर आप आज निकल रहे हैं कि गोमा माँ जो है वो अशुद्ध नहीं होना चाहिए. बहुत बड़ा कार्यक्रम है. अगर हम इसको समझें, इसकी महत्ता को, तो हमारे जीवन से जुड़ी हुई एक चीज है जिसको संरक्षित सुरक्षित करने के लिए, वातावरण को बनाए रखने के लिए आज आपने एक नारा बुलंद किया. इसको कमर कसकर खड़े हों और एक नई सोच, एक नया विश्वास लेकर हम चलें कि हम न केवल गोमती, हमारे प्रदेश की जो सभी नदियां हैं उनको हम माँ का रूप मानते हैं. कितनी भारी सोच और व्यथा की बात है कि जिसको माँ का शरीर मानते हैं उसको अशुद्ध करते हैं. एक व्यथा लेकर मन में चलिए कि हम नहीं होने देंगे. एक नया सोच, एक नया नारा बदलिए. गोमती की सफाई की बात मत करिए, गोमती को गंदा नहीं होने देंगे ये बात करिए. ये विश्वास बनाइए कि अरे गोमती तो शुद्ध ही है. गोमती जहाँ से चलती है वहां तो शुद्ध पानी लेकर चलती है. गंगा जहाँ से चलती है हाँ बिल्कुल शुद्ध पानी में गया हूँ गोमुख का. इतना शुद्ध पानी होता है कि मन प्रसन्न हो जाता है. लेकिन हम सभी जो उसको माँ कहते हैं उसको गंगा बन देते हैं, उसमें सहयोग करते हैं. आज कमर कसिए कि उसको हम बंद करेंगे. The march was flagged off by the Governor, His Excellency Mr. B.L. Joshi from Vidhan Sabha with pomp and ceremony. Chana.
The students rally, holding placards of Clean Gomti slogan, moved through the Hazratganj area, past Parivartan Chowk to Jhulelal Park on the bank of River Gomti. Together we can save Gomti. We have to think and act no fast to save our Gomti River. Since ages it has given us life and will continue forever. So come and work, its beauty save and love it like a mother. Disease and dirt forever to cure and respect it forever. लखनऊ की पहचान गोमती है शान हमारी लखनऊ की पहचान इसे प्रदूषण मुक्त बनाना है कर्तव्य महान इसे प्रदूषण मुक्त बनाना है कर्तव्य महान जल के बिना न है जीवन जल है जीवन आधार जल के बिना न है जीवन जल है जीवन Once there, in a symbolic gesture, students fished out impurities from the river. In the presence of the chief guest, Professor Abhishek Mishra, Minister for Science and Technology, Government of Uttar Pradesh, Mayor of Lucknow, Dr. Dinesh Sharma, and dignitaries, students pledged in favor of sustainable living by keeping its lifeline Gomti clean. Ishwar ke samaksh. जिसे हम प्यार करते हैं एवं जिसकी हम पूजा करते हैं यह प्रतिज्ञा लेते हैं कि एक एक फर्स्ट एक हम कभी भी गोमती नदी को प्रदूषित नहीं करेंगे। मैं अपने पड़ोसियों एवं अन्य व्यक्तियों से भी ये अनुरोध करूंगा कि वे भी कभी गोमती नदी को प्रदूषित न करें। अब बच्चे बोलेंगे मैं अपने पड़ोसियों एवं अन्य व्यक्तियों से यह अनुरोध करूंगा कि वे कभी भी गोमती नदी को प्रदूषित ना करें। मैं केवल अपने शहर को ही स्वच्छ नहीं बनाऊंगा बल्कि वैश्विक पर्यावरण की बहुमूल्य विरासतों को भी हमेशा बनाए रखने का प्रयास करता रहूंगा। Pledge to save river Gomti water. I pledge before God, whom I love, and worship, that I will keep river Gomti clean, and will not polluted, as I realize that it is the lifeline of my city, Lucknow.
I will request my neighbors and others not to pollute river gomti. I will not only keep my city clean but strive always to uphold the rich heritage of the global environment. Given us life and will continue forever. So come and work, its beauty save and love it like a mother. Disease and dirt forever to cure and respect it forever. हमारी हमको जैसे प्यारी।
Founder Manager of City Montessori School, Dr. Jagdish Gandhi, explained the vision of City Montessori School to work through affordable, reliable and professional methods to achieve more responsible use of natural resources. Professor Abhishek Mishra, praising the vision of CMS, encouraged government and communities to join hands for this noble cause. एक ऐसी परिकल्पना है नदी की जो कि बहुत खूबसूरत थी, बहुत अच्छी है और एक ऐसे उसको ईश्वर का जो तत्व है, अभी मेयर साहब ने बहुत खूबसूरत बात कही कि हमने बहुत सभी तरीके के सामाजिक गुरुओं को, धर्म गुरुओं को एक बेंच पे, एक प्लेटफॉर्म पे लाके खड़ा किया था कि गोमती की महत्ता हर उससे ज्यादा है, क्योंकि ये हमारी लाइन है, हमारी लाइफ लाइन है। अभी बच्चों ने एक स्टिकर लगा रखा था बहुत ही सुंदर, जल है तो कल है, बहुत ही खूबसूरत शब्द थे, वेरी पावरफुल। अगर हम उस पर जरा भी ध्यान दें तो उनका निचोड़ आपको अगर जरा भी याद रह जाए तो इस जल को हम लोग पवित्र रख सकते हैं, इसको हमारी लाइफ लाइन के लिए जरूरी है। ये रॉबर्ट लाउरी की उस खूबसूरत ख्याल से, जहां नदी का एक ऐसा स्वरूप था जहां एंजल्स फीट हैव ट्रेड, वहां से हमने आज इस नदी को यहां लाके खड़ा किया है। अगर हम और आप मिलकर के एक बार बाएं देखें, आपके दाहिने, तो ये जो स्वरूप प्रेजेंट होता है, ये जो चित्र प्रस्तुत होता है आज हमारे और आपके सामने, इसको देख करके ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं हमने, आपने मिलकर के एक समाज के रूप में, एक व्यवस्था के रूप में बहुत बड़ा नुकसान किया है। हमको जो निधि सौंपी गई थी, जो हमारा था, जिसको हमको बचाने की जिम्मेदारी दी गई थी, उसको हम कहां तक लेके आए हैं और उसको हमने कहां पहुंचाया है। यह व्यवस्था हमको मिली हुई है, हमको गोमती इस अवस्था में मिली है, यह गिवन सिचुएशन है, लेकिन इसको हम कहां लेके जाते हैं, इसका हम क्या करते हैं, यह हमारे और आपके हाथ में है। यह आने वाले कल की बात है, बीता हुआ कल कोई नहीं बदल सकता, इसकी जिम्मेदारी तय करने का मौका नहीं है। आज माननीय मुख्यमंत्री जी आना चाहते थे, सुबह 7:30 भी उनसे बात हुई, उन्होंने कहा, मैंने पूछा आप कितने बजे पहुंचेंगे, उस हिसाब से हम लोग बाकी मैसेज कर दें, उनका मैं ठीक 8:30 तक जरूर पहुंच जाऊंगा, लेकिन फिर अबाउट 8:15 कोई कारण हुआ, उनका फोन आया कि मैं नहीं पहुंच पा रहा हूं, आप चले जाएं, आप प्रोग्राम डिसाइड कर लें मेरे बिहाफ पे, लेकिन इतना जरूर कहना लोगों से कि ये मैसेज मैं उनकी तरफ से आप तक पहुंचा रहा हूं कि मैं बहुत दुखी हूं आज आपके बीच नहीं आ सका, बच्चों के बीच नहीं आ सका, यूथ जिसका प्यार, मोहब्बत और आशीर्वाद और साथ माननीय मुख्यमंत्री जी को हमेशा मिलता रहता है, उसी को वो अपनी ताकत मानते हैं, उसी को वो अपना स्वरूप मानते हैं, उनके बीच नहीं पहुंच सक रहा हूं, इसका मुझे दुख है, लेकिन मेरी बहुत बड़ी मजबूरी है, इस वजह से नहीं पहुंच पा रहा हूं, लेकिन इतना विश्वास दिलाना मेरे बिहाफ पे कि गोमती हमको जिस भी हालत में मिली हो, समाजवादी सरकार ने यह कसम खाई है कि हम इसका स्वरूप ठीक करके देंगे आपको इन्हीं 5 सालों के अंदर अंदर, यह हमारा आपसे नहीं खुद से वादा है। कोई भी सभ्यता जो पनपी है, जिस जो विकसित हुई है, जो आगे चली है, वो किसी न किसी नदी के किनारे आगे बढ़ी है। नदियां बहुत जरूरी हैं और हमने जिस व्यवस्था में लाकर के खड़ा किया है नदियों को, इसका हमको और आपको कुछ करना पड़ेगा। डॉक्टर दिनेश शर्मा, reiterating the government's vision and mission of Clean Gomti efforts, said, thanking everybody for their participation in Walk for Clean Gomti Drive, कि हम ना तो कूड़ा फैलाएंगे, ना हम गोमती को प्रदूषित करेंगे और ना किसी को करने देंगे। जब हम में स्वयं में ये भावना आ जाएगी तो हम एक जो भाव है कि नदियों को और किसी को माँ नहीं कहा गया, केवल नदी को माँ कहा गया है, कि नदी हमारी माँ है और माँ का संरक्षण करना उसके बेटों का, उसकी बेटियों का कर्तव्य है, ये भाव मन में पैदा करने की जरूरत है। कुछ कार्य हम लोगों ने प्रारंभ किए थे कि जैसे गोमती माँ की आरती शुरू कराई, गोमती का दीपदान का कार्यक्रम शुरू कराया कि लोगों को उसके प्रति आकर्षण बढ़े, और पिछले 2 वर्षों पहले सारे धर्म गुरुओं को इकट्ठा किया, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब आए और सब ने एक साथ नदी के एक प्रतीकात्मक रूप में नदी का कचरा को हाथों से निकाला और अपील की कि सब धर्मों की माँ ये गोमती माँ है और इसको स्वच्छ करना चाहिए। उसका असर पड़ा कि कुछ लोगों स्वयं से मंदिरों के महंत और पुजारी हमारे पास में आए कि साहब हम लोग गोमती में डालते हैं फूल और पत्ती, वहां नहीं डालेंगे, हमको आप टेम्पो उपलब्ध कराइए।
कुछ जगहों पर हम लोगों ने कुछ मंदिरों को, मनकामेश्वर मंदिर है, हनुमान से तो इस तरह बड़े बड़े मंदिरों को टेम्पो कराया कि वो प्रतिदिन जाके उनके फूलों को टेम्पो में लाद कर और ये खाटू श्याम वाटिका या आगे पर मनकामेश्वर वन बनाया है उसके गड्ढों में उनको पत्तियों को ले जाके डाल देते हैं। और जब यहाँ पर नवरात्रों में या उसमें दुर्गा विसर्जन का कार्यक्रम होता है तो लोग पता चला कि लाके देवी जी की मूर्तियों को डाल गए, फूल पत्ती डाल गए, विभिन्न प्रकार के और पदार्थों को भी डाल के प्रवाहित कर लिया और कहा कि ईश्वर हमारा सारा सारा का सारा इच्छा पूरी करेगा, लेकिन हमने अपनी मां को गंदा कर दिया। ये भाव कैसे आए? अगर हम मना करेंगे कि आप यहाँ पर आप मूर्ति का विसर्जन नहीं करेंगे, फूल नहीं डालेंगे तो लोग नाराज हो जाएंगे। इसके लिए हम लोगों ने क्या किया कि एक तो गड्ढों को खोदा और यहाँ पर बोर्ड लगाया कि आप वहां पर डालें, जालियां ऊपर पुल के ऊपर लगाई गई कि लोग वहां से फूल पत्ती ना छोड़ सके, और दूसरा ये हुआ कि पंडितों के द्वारा हम उसका विसर्जन करेंगे। तब लोगों को लगा कि धर्मशास्त्र में भी ये उल्लेख है तो हम लोग ऐसा नहीं करेंगे। जब धर्म से जोड़ा गया तब उसको उन लोगों ने माना। जब हमारे मौलाना साहब लोग वहां पर आए और उनको करते हुए देखा तो उनके धर्म के लोगों को ये भावना हुई कि हमको भी इसको काम करना है। तो हर चीज को जोड़ने का उपक्रम हुआ और मुझे खुशी है कि नदी की सफाई का अभियान बड़ा अच्छा तरीके से चला, भी सरकार का समय समय पर सहयोग है। माननीय मुख्यमंत्री जी की उपस्थिति निश्चित रूप से इस कार्यक्रम को गरिमा प्रदान करती, किन्हीं व्यस्तताओं वश वो नहीं आ सके, लेकिन जैसा मेयर साहब ने कहा मुख्यमंत्री जी की निरंतर चिंता है कि लखनऊ को सुंदर लखनऊ, स्वच्छ लखनऊ बनाए और गोमती नदी जो हमारी लखनऊ की जीवन धारा है इसको हम कैसे साफ सुथरा बना सके, और इस बारे में वो लगातार प्रयासरत भी है और स्थायी कार्य योजना इसके लिए संभवतः उन्होंने बनाने का काम किया है जिससे लखनऊ का स्थायी रूप से हम सफाई कार्यक्रम संचालित होता रहे और लखनऊ की गोमती नदी जब स्वच्छ हो जाएगी तो लखनऊ की सुंदरता, लखनऊ का वैभव अलग से दिखाई पड़ेगा और लखनऊ लोगों को आकर्षित करने का काम करेगा। लखनऊ एक ऐतिहासिक शहर है, तमाम सारा इतिहास लखनऊ से जुड़ा है और लखनऊ की जीवन धारा है गोमती, और अगर गोमती हमारी माँ है और माँ ही हमारी अपवित्र रहेगी तो हमारे सारे प्रयास निरर्थक होंगे। मैं आज सराहना करता हूँ आदरणीय गांधी जी को, आदरणीय जगदीश गांधी जी को और गांधी परिवार को, सिटी मानचेस्टर परिवार को और उन तमाम स्वयंसेवी संगठनों को, प्रशासनिक अधिकारियों को और जन सामाजिक जीवन से जुड़े हुए तमाम उन साथियों को जो आज इस अभियान में जुड़े हैं। निश्चित रूप से अभियान सफल होगा और एक जो सपना है कि लखनऊ में हम गोमती को स्वच्छ बना सकेंगे ये सपना पूरा होगा। बच्चों ने बहुत भावहीन कार्यक्रम प्रस्तुत किए और जो बड़े प्रेरणादायी थे मैं उन बच्चों की भी सराहना करता हूँ। आप सबने मुझे इस अभियान में अपने बीच बुलाया, बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय मेयर साहब का, अभिषेक मिश्रा जी का, आप सभी लोगों का धन्यवाद। We'll be right back.
A world parliament conducted by the senior students led to sharing the research done by them through meetings and discussions with the officials from various scientific and environment protection departments of the government. The UP Jal Nigam Pollution Control Unit, Gomti's water is unfit for consumption. Now we request Mr. Ujjwal Padam Tiwari from UP Jal Nigam Pollution Control Unit to share some facts with us. Thank you, Chairperson. Presenting my views, I would like to say that the drain scenario in Lucknow, about 356 million litres of sewage is produced per day. Accordingly, the UP government sanctioned the Gomti Well project, which was further classified in two phases. In phase one, 26 drains were diverted and the sewage in them was treated accordingly. In phase two, in the remaining part, 19 drains were diverted and the sewage in them was treated according to the toxic level present in them. Today, the condition is such that about 345 or 356 million litres of sewage produced in Lucknow is diverted from Lucknow to Gram Barwara, where it is treated before joining the Gomti downstream. However, much remains to be done. There still remains a problem of proper sewage disposal from other cities and towns all along River Gomti, and the pollutants from industrial sources and other sources that contaminate the lifeline of Lucknow, that are contaminating the lifeline of Lucknow and is Gomti to its fullness. Thank you. For opening our eyes to the stark realities of the River Gomti, now, according to the data of National Institute of Toxicology Research, there are serious levels of toxins present in River Gomti. I would request the representative from NITR, Ms. Soumya, to share some facts and figures with us. First of all, I would like to express my heartiest congratulations to CMA students who took part in Clean Gomti March this morning and compelled us to ponder on the pathetic situation of the River Gomti. Our institute has conducted several tests on polluted water of Gomti and have found several toxic elements in it. Carcinogenic elements are found in high quantities in Gomti water, much more than World Health Organization's permissible standards. Chloride should not be more than 0.25 milligrams per liter, but in Gomti it is 4.45 milligrams per liter. Chromium causes serious threat to human health and is found as high as 1.65 grams per liter. Chromium causes cancer in the elementary canal. Children in the age group of 0 to 10 years are at a maximum risk as it can lead to retardation of mental health and epilepsy. Indeed, a do-or-die situation. Thank you, sir, for opening our eyes to the stark reality.